हेलो हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्नेहा इंटरप्राइजेज 4.0 में। आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें कि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। क्या होता है, हम कभी कभी अपना वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और वीडियो रिकॉर्ड करने टाइम हमारे वीडियो का वॉल्यूम बहुत लो हो जाता है। तो आज हम आपको बताएंगे KineMaster से आप अपने वीडियो का वॉल्यूम कैसे तेज़ कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपना वीडियो चूज़ कर लेना है। आप देख सकते हैं पहले इसकी वॉल्यूम कैसी है। हेलो हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप। आपका स्वागत है हमारे। फिर आपको इसकी वॉल्यूम तेज़ करना है तो अपने वीडियो पर क्लिक करना है और साउंड पर क्लिक करके इसकी यहाँ से वॉल्यूम 200 कर सकते हैं। इससे आपके हेलो हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्नेहा इंटरप्राइजेज 4.0 में। इसके लिए आपको वीडियो पर क्लिक करना होगा। आपको यहाँ से नीचे जाना होगा। यहाँ आपको दिखेगा वॉल्यूम, यहाँ पर आपको एक्सटर्नल वॉल्यूम पर क्लिक करना होगा। आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। फिर आप देख सकते हैं आपको इतनी ही वॉल्यूम और मिल जाती है। फिर आपको देख सकते हैं कैसे हैं आप। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्नेहा इंटरप्राइज। और ज़्यादा आवाज़ बढ़ानी है तो आपको क्लिक करना है उस पर, साइड में क्लिक करके उसको 200 कर देना है। इससे आपकी आवाज़ और बढ़ जाएगी। हेलो हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्नेहा इंटरप्राइजेज 4.0 में। और तेज़ करना है तो इसको साइड में ले लेना है। साइड में क्लिक करके यहाँ पर क्लिक करके इसे 200 कर देना है। देख सकते हैं। हेलो हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्नेहा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें कि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।